अगर आपको महिंद्रा जीतो स्ट्रांग में ये फॉल्ट कोड आता है E22 डेफ एरर नो स्टॉक 200 या 300 किलोमीटर, तो हम बताएंगे आपको फिक्स कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का नया ब्लॉग। तो जैसा कि आप देख रही है महिंद्रा जीतो स्ट्रांग है, तो आपको जैसा देख के स्टिकर देखे पता चली कि वो ये महिंद्रा जीतो स्ट्रांग है और हमने लिफ्ट पे चढ़ रखा है और मैंने इसमें लैपटॉप और सिस्टम लगा के लगा दिया है। तो देखिए इसमें ये फॉल्ट कोड आ रहा है E32 नो स्टॉक एरर 200 या 300 किलोमीटर, या आपको कभी कभी 50 किलोमीटर भी दिखाएगा। तो इसमें मैंने लैपटॉप स्कैनर लगा चुका हूँ। तो चलिए हम इसको सबसे पहले डायग्नोस करते हैं। ये सारे फॉल्ट कोड SCR के रेटिंग और नो स्टॉक अवेलेबल के रेटिंग आते हैं, या अगर डेफ लेवल लो आपको होगा तब ये फॉल्ट कोड आते रहते हैं। तो इसके लिए हमने BMS में चला गए। अब हम इसको क्लियर करेंगे, उसके बाद बताएंगे। देखिए इसमें ये 3 करोड़ करंट में आ रहे हैं, तो करंट में कभी भी नहीं आना चाहिए। तब जब ये करंट में आए तो सबसे पहले आपको डेफ लेवल्स चेक करना है। इसमें कम से कम अभी 22 लीटर डेफ दिखा रहा है, देख सकते हैं कम से कम 22 लीटर डेफ दिखा रहा है और 200 किलोमीटर दिखा रहा है, चलेगा। तो ये चलिए हम बताएंगे आपको इसको फिक्स कैसे करना है। चलिए तो जैसे हम अब गाड़ी से नीचे उतर चुके हैं, सबसे पहले हमें नॉक सेंसर चेक करना है। नॉक सेंसर की वायरिंग ठीक है, नॉक सेंसर ख़राब बनना है, या नॉक सेंसर को खोल के इसको रेस्टॉप की वजह से स्प्रे करना है। नॉक सेंसर की वायरिंग वगैरह मैंने चेक कर ली थी, सारा कुछ इसमें ठीक दिखा रहा था। इसकी कपलर वगैरह चेक करने, इसमें स्प्रे करना है। अगर ख़राब हुआ तो ठीक आपको खोल के चेक करना है। उसके बाद जो डेफ नोज़ल होता है, जहाँ से डेफ नोज़ल स्प्रे करता है, जो उसको डोजिल मॉड्यूल कहते हैं, उसको खोल के एक बार स्प्रे करना है। क्या पता उसके अंदर गंदगी जमी होती है या उसके अंदर कभी कभी जाम हो जाता है, तो उसको खोल के चेक करना है। तो वो मैंने सारा कुछ कर चुका हूँ। और आपको देखना है कि पाइपलाइनें कहीं से टूटी मत ना है। जैसे कि डेफ की पाइपलाइनें कभी कभी टूट जाती है, तो उसकी वजह से भी ये फॉल्ट कोड आते हैं। तो जैसे कि आपने सारे पाइपलाइनें वगैरह अच्छे से चेक करना है। मेरे केस में तो पाइपलाइनें डैमेज नहीं है, क्योंकि मैं चेक कर चुका हूँ पहले ही। फिर मुझे रात में टाइम आया कि मैं आपको वीडियो बनाऊँ, तो उसके बाद मैंने सारा कुछ चेक कर लिया था, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया था। इसके बाद मैं लैपटॉप में जाके इसको क्लियर करूँगा। अब मैं गाड़ी को ड्राइव पे ले जाऊँगा। जब ड्राइव पे ले जाऊँगा उसके बाद ये फॉल्ट कोड ऑटोमेटिक ही क्लियर हो जाएगा। चलिए और कुछ नहीं, ज़्यादा जानकारी के लिए आपको मेरे चैनल पे हमेशा से जुड़े रहना है। तो ये एरिया क्लियर हो चुका है, तो हमने क्लियर भी कर दिया। तो खुद देख लिख सकते हो, लाइट भी चली गई है। उसके बाद ही हम इसमें ट्रायल करेंगे। तो हम ट्रायल जाएंगे। अब सारा कुछ कंप्लीट होने के बाद देख सकते हो आप, टेस्टिंग भी पास हो चुकी है। इसको आपको स्प्रे करना है, चाहे कुछ भी हो, विदाउट स्प्रे इसमें करना नहीं है। मेरे केस में ये सेंसर ख़राब था, इसकी वजह से लाइट क्लियर नहीं हुई। देख सकते हैं ये सेंसर मुझे चेंज करना है। ये हर किसी स्टेट में अलग अलग आता है। मेरे स्टेट में कम से कम 28,000 का है। आपके स्टेट में आपके हिसाब से होगा 25,000 26,000, आपके हिसाब से होगा। हर एक स्टेट का अलग अलग होता है। मेरे केस में यही ख़राब निकल चुका है। तो चलिए मैं आपका MD तारिक ऑटो डॉक्टर।